يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للغير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. ہر قسم کی تعریف بزرگی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا. درود اور سلام ہو رحمت للعالمین امام الانبیاء خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اپنی امت کو زبان کا صحیح استعمال کرنے پر آپ نے توجہ دلائی. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تابعین تبع تابعین تمام مومن مرد عورتوں پر اللہ کی رحمت اور اس کی سلامتی دعا آمین. محترم بزرگو نوجوانوں عزیز بچوں اور قابل احترام میری ماں اور بہن اس سے پہلے ہم نے جمعہ کے خطبے میں زبان کی حفاظت زبان کے صحیح استعمال کے حوالے سے چند باتیں آپ کی خدمت میں ہم نے رکھی. زندگی کو پرسکون بنانے گھر کے ماحول کو دیندار بنانے اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی کو پانے کا ایک اہم ذریعہ زبان کا صحیح استعمال ہے. اور زبان کے استعمال کے حوالے سے بہت سارے مسلمان مغفل ہوتے ہیں غفلت میں مبتلا ہوتے ہیں. زبان سے کون سی بات ادا ہو رہی ہے اس بات سے کہیں ایسا تو نہیں کہ دو ملے جلے خاندان آپس میں بچھڑ رہے ہوں. کسی مسلمان یا انسان کے دل کو ٹھیس پہنچانے کا کام تو نہیں کر رہی ہے وہ بات جس کو آپ نے استعمال کیا ہے.
इस पर जब तक हम तवज्जो न दें उस वक्त तक हम ज़बान की हिफाजत और ज़बान का सही इस्तेमाल कर नहीं सकते। सही मुस्लिम की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान अपनी ज़बान से जो बात निकालता है किसी भी बात को मामूली नहीं समझना चाहिए, अच्छी बात हो या बुरी बात किसी को भी वो लाइट में नहीं देना चाहिए। ये तो बिल्कुल मामूली बात है, इस बात के कहने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसा बंदा ना सोचे, क्योंकि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल अब्द लयतकल्लमु बिल कलिमा ला युती लहा बाला। सही मुस्लिम की हदीस है कि इंसान कभी अपनी जबान से कोई बात कहता है जिसकी वो परवाह भी नहीं करता, जिसको मामूली समझता है, लेकिन अल्लाह को राजी करने वाली बात होती है वो, और कयामत के दिन उस बात की बदौलत अल्लाह उसकी मगफिरत का ऐलान कर देंगे। अल्लाह को कोई भरी बात आप उसे मामूली मत समझिए, आप उसे आम कीजिए, फैलाइए उसे आप, जिसको आप मामूली समझ रहे पता नहीं अल्लाह के नजदीक उस बात की कदर व मंजिलत होगी। वहीं पर किसी बुरी बात को आप एक मामूली और हकीर गुनाह ना समझे आप, क्योंकि उसी हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इंसान कभी अपनी ज़बान से कोई बात कहता है जिसको वो मामूली और हकीर समझता है और अल्लाह को नाराज कर देने वाली बात होती है, जिसके नतीजे में अल्लाह उसको जहन्नम में फेंक दे उस एक बात की बदौलत। तो पता चला भली बात या बुरी बात, भली बात को आम करना, बुरी बात से बचना, गरजे उसका ताल्लुक हमारी अपनी नजरों में बिल्कुल मामूली उबूर से क्यों ना हो, लेकिन उससे बचना यह मुसलमान से मतलूब है। अगर उसका ताल्लुक बुरी बात से है, अगर भली बात है तो उसको आराम कीजिए, खुद उस पर अमल कीजिए। हमने कहा था इससे पहले कि आने वाले जुमा में इस जबान से क्या क्या गलतियां साबित होती हैं, क्या क्या गलतियां हम करते हैं इस जबान से, इसकी हम इंशाअल्लाह वजाहत करेंगे। तो बिइज़्निल्लाह आज के इस खुतबे में इस जबान से निकलने वाली गलतियों में से बास की हम वजाहत करना चाहते हैं। और ये बात जानते हैं दोस्तों हम कि जबान से निकलने वाली सबसे बड़ी गलती और सबसे बड़ा गुनाह तो शिर्क है। इंसान अगर अपनी जबान से अल्लाह तबारक व तआला को छोड़कर किसी और को पुकारता है, किसी और को बुलाता है, किसी और के सिलसिले में ये उम्मीद रखता है, वो मुश्किल कुशा है, वो मुसीबतों को दूर करेगा, वो फरियाद हमारी जो है यानी परेशानियों को दूर करेगा, अगर इस नाहिये से किसी को पुकारे तो ज़बान से जो उसने दुआ के अल्फाज निकाले अल्लाह को छोड़कर किसी और से जो उसने मांगा, ये तो शिर्क है, जो इंसान की आखिरत को तबाह बर्बाद करके रख देगा। ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون। الله को छोड़कर मखलूकात में से जिस किसी को तुम पुकार लो, कहा कि ये अल्लाह को छोड़कर किसे पुकारते हैं, ये लोगों में सबसे गुमराह और बदतरीन लोग हैं। सही बुखारी की हदीस है, फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मन मात व हुवा यदउ मिन दूनिल्लाह मितन दखल النار। जो शख्स अल्लाह को छोड़कर किसी और को पुकारता है, अल्लाह के उसको हमसर और बराबर करार देता है, ऐसा बंदा जहन्नम में दाखिल होगा, अल्लाह हिफाजत करे दोस्तों। आज मुसलमानों में यह अकीदा पाया जाता है, अंबिया से मांगना, औलिया से मांगना, दरगाहों का रुख करना, यह और बात है कि पैगंबर की बहुत एक बड़ी तादाद ऐसी है अल्हम्दुलिल्लाह जो सही अकीदे पर बाकी है अल्हम्दुलिल्लाह, इसके बावजूद बाज मुसलमानों में ऐसी बद अकीदगी हमें नजर आती है। कभी दरगाहों का रुख करते हैं, कभी अंबिया को मुश्किल कुशा समझते हैं, कभी नबी को मुश्किल कुशा समझते हैं, या नहीं तो कभी यानी औलिया से मांगना, ये बात जो है बद अकीद मुसलमानों का शिकवा होता है। और इसी तरह जबान से निकलने वाली एक और अहम गलती, अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और के नाम की कसम खाना, ये भी आप जबान ही से अदा करते हैं। आप अगर कसम खानी है तो अल्लाह के नाम की कसम खानी चाहिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मन हलफ बिगैर अल्लाह फकद अशरक, जिसने अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और की कसम खाई, बात
की कसम खाई, जमीन की कसम खाई, या किसी और शय की उसने कसम खाई, कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसने शिर्क किया। तहलीफू बिआबाइकुम मन काना यहलिफ फलयहलिफ बिल्लाह, फरमाया तुम अपने बाप की कसम ना खाओ, अगर किसी को कसम खाना ही है तो अल्लाह के नाम की कसम खानी चाहिए, तो सर जमीन हिंदुस्तान की भी कसम नहीं खानी चाहिए, मखलूकात की कसम नहीं खानी चाहिए, बाप या माँ की कसम नहीं खानी चाहिए, अगर कसम खाना है तो अल्लाह की कसम खानी चाहिए। और इसी तरह जबान से निकलने वाली एक और गलती ये है, नियामतों का अता करने वाला परवरदिगार वही मुनइम हकीकी है, आप नियामत को उसकी तरफ निस्बत देने के बजाय किसी और की तरफ उसकी निस्बत देते हैं, जैसा कि हदीस कुर्सी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अस्बह मिन इबादी मुमिनुन बी व काफिरुन, فَأَمَّا مَنْ قَالَ مُتِرْنَا بِفَضْلِ اللَّهِ وَرَحْمَتِي فَذَلِكَ مُؤْمِنٌ بِي وَكَافِرٌ بِكَوْكَبٍ, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अगर कोई बंदा जब बारिश पड़ती है ये कहे कि अल्लाह के फजल और करम और उसकी रहमत से बारिश हुई, तो गोया कि ये बंदा अल्लाह पर सही माने में ईमान रखता है। अगर ये कहता है कि फला सितारे की वजह से बारिश हुई या फना की वजह से बारिश हुई, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं हदीस कुदसी में, वो मेरा इनकार कर रहा है और फला सितारे पर उसका ईमान है। देखिए दोस्तों कितनी बारीकी है, कभी जबान से आप इसे अदा कर देते सोचते भी नहीं आप, लेकिन ये आपको शिर्क के जो है दरवाजे तक जो है ये आपको पहुंचा देगा। तो मुहतात होना चाहिए जबान के इस्तेमाल में। अगर हम ये कहते हैं कि अल्लाह के फजल और करम से बारिश हुई, अल्लाह फरमाते हैं ये मुझ पर ईमान लाता है, अगर उसने कहा कि फला सितारे की वजह से बारिश हुई, तो कहा कि ये मेरा इनकार कर रहा है और उसको फला पर ईमान है। और इसी तरह शरीयत ने इस मामले में इस कदर एहतियात बरतने की तालीम दी, अगर कोई बंदा ये कहे अल्लाह जो चाहे और आप जो चाहे अपनी जबान से, ये कहना आपको शिर्क तक पहुंचा देगा। इसीलिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब एक शख्स ने कहा माशा अल्लाह वशीत या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल अल्लाह जो चाहे और आप जो चाहे, तो कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल माशा अल्लाह वहदा, उस जो है आदमी को आपने सही अकीदे की तालीम देते हुए कहा और जबान के सही इस्तेमाल पर तवज्जो दिलाते हुए कहा कि कहो सिर्फ अल्लाह जो चाहे वही होता है, और अल्लाह की मशीयत के साथ मेरी अपनी मशीयत को शामिल न करना, क्योंकि इससे तुम जो है शिर्क के दरवाजे तक पहुंच जाओगे। तो जहां पर शिर्क की वो नजर आती है, तो शरीयत ने उस दरवाजे को भी बंद कर दिया। उसका ताल्लुक आमाल से होना जरूरी नहीं, बल्कि उसका ताल्लुक अक्वाल यानी आपकी जबान से ही उसका ताल्लुक हो सकता है। इसी तरह हमारे पास हम देखते हैं जबान से निकलने वाली एक और गलती ये है, हम जमाने को बुरा भला कह देते हैं दोस्तों। कभी बारिश को बुरा भला कहते हैं जब वो तेज और धुंध होती है, कभी धूप सख्त होती है तो धूप को हम बुरा भला कह देते हैं। मौसम को गाली देना याद रखें ये बहुत बड़ी गलती है। हदीस कुर्सी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, युज़ीनी इब्नु आदम यसुक्कु अद-दहर व अन-नहर उक़ल्लिबु अल-लैल व अन-नहार, इंसान मुझे तकलीफ देता है, अल्लाह तआला कहते हैं इंसान मुझे तकलीफ देता है, इंसान अल्लाह को कैसे तकलीफ देता है, अल्लाह तआला ने आगे कहा यसुक्कु अद-दहर, इंसान जमाने को गाली देता है और जमाने का खालिक और मालिक तो मैं, जमाने को गाली देना दरअसल जमाने के मालिक को गाली देने के बराबर है। इसीलिए अगर तेज बारिश भी हो या तेज धूप भी हो, हमें जमाने को बुरा भला नहीं कहना चाहिए दोस्तों। हमारे हम में से बहुत सारे लोगों की जबान पे मुसीबत की उस घड़ी में ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं, याद रखिए कि अपनी जबान को कंट्रोल में रखना चाहिए। बल्कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम दी और ये दुआ सिखाई, अगर तेज उतुन बारिश हो, अगर मुसलसल लगातार बारिश हो रही हो, या आसमान पर आलूद हो, ऐसी सूरत
सूरत में हमें ये दुआ करनी चाहिए, اللهم إني أسألك خيرها وخير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما أرسلت به. अल्लाह के नबी जब आसमान को अगर आलू होता हुआ देखते तो अल्लाह के नबी कहते, अल्लाह मैं इसकी भलाई को तुझसे तलब करता हूँ और इसकी बुराई जो इसके अंदर पिन्हा और पोशीदा है उससे मैं तेरी पनाह तलब करता हूँ. यही तकवा है दोस्तों, यही तकवा है. जब हालात बदलते हैं, आसमान में तब्दीली आती है, तो हमारे अंदर ऐसी तब्दीली आनी चाहिए. ना ये कि हम जबान से बुरा भला कहें, जमाने को, बारिश को, धूप को, या किसी भी मामले को बुरा भला कहना, ये दुरुस्त नहीं है. इसी तरह जबान से निकलने वाली एक अहम गलती ये है कि इंसान अल्लाह के सिलसिले में बदजन हो जाता है, सुए जन में मुबतला हो जाता है. अल्लाह से कभी मायूस ना होना, अल्लाह से कभी बदजन ना होना. क्यों? क्योंकि अल्लाह से पसंद तो वो होते हैं जिनका अकीदा और ईमान कमजोर होता है. और अल्लाह पर ईमान लाने वाले बंदे जिंदगी में किस कदर मुसीबतों का सामना क्यों ना करना पड़े, हमेशा अल्लाह के साथ उसने जन रखते हैं और अल्लाह के साथ अच्छा गुमान रखते हैं. याद रखिएगा, बल्कि बसा औकात हम अपनी जबान से कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर देते हैं जो अल्फाज इस बात पर या इस बात का पता देते हैं कि आप अल्लाह के साथ हुस्न ज़न नहीं बल्कि सुए ज़न में मुब्तला हैं. आप अल्लाह से बदगुमानी कर रहे हैं. आप सही मुस्लिम की एक हदीस में आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं. रावी हदीस अबू हुरैरा अब्दुल रहमान बिन सखर अद-दौसी रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आबिद बनी इसराइल का और एक गुनहगार. आबिद यानी इबादत गुजार बनी इसराइल का एक शख्स और एक बनी इसराइल का गुनहगार, इन दोनों के मुताबिक जिक्र करते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आबिद ने, एक इबादत गुजार ने एक गुनहगार के बारे में कहा, वल्लाहि ला यग़फिरुल्लाहु लिफ़लान, अल्लाह की कसम अल्लाह उस बंदे को माफी नहीं करेंगे. अल्लाह को यह बात पसंद नहीं, अल्लाह को यह बात पसंद नहीं आई कि कहा उस बंदे ने, उस इबादत गुजार ने जिसको अपनी इबादत पर बड़ा गुरूर था, उसने कहा उस गुनहगार के बारे में, अल्लाह की कसम अल्लाह उसको माफ नहीं करेंगे. अल्लाह ताला कहता है, अल्लाह के नबी ने कहा, जब आबिद ने आसी से गुनहगार के मुतालिक कहा यह बात अल्लाह उसको माफ नहीं करेगा, तो अल्लाह ताला फरमाता है, मन दल्लज़ी यतअल्ला अलैया अल्ला अग़फिर लि फ़लान ने कहा, उस मौके पर वो कौन है जो मेरे नाम की कसम खाने की जुरात कर रहा है, जो मेरे नाम की ये कसम खा रहा है कि मैं उसको माफ नहीं करूंगा. कहा, मैंने तो उसको माफ कर दिया और तेरे आमाल को मैंने जाहिर कर दिया. इबादत गुजार जो अल्लाह के सिलसिले में गोया के उस मौके पर सुए ज़न में मुब्तला हुआ, बदज़नी में मुब्तला हुआ, तो अल्लाह ताला ने उस पर गिरफ्त की और कहा कि अल्लाह ताला तेरे आमाल को, अल्लाह ने तेरे आमाल को ज़ाया कर दिया. इस हदीस के रावी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु इस हदीस को जिक्र करने के बाद फरमाते हैं, सही मुस्लिम की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, तकल्लमा बिकलिमतिन औ बत दुनियाहु व आखिरतहु, उस बंदे ने एक ऐसी बात कही, उस बात ने उसकी दुनिया को भी बर्बाद कर दिया और उसकी आखिरत को भी तबाह बर्बाद कर दिया. इसलिए अल्लाह से कभी बदज़न नहीं होना चाहिए दोस्तों, हमेशा अल्लाह से हुस्न ज़न रखिए, अल्लाह से हमेशा अच्छा गुमान रखिए. बदगुमानी अल्लाह ताला के सिलसिले में याद रखिए, ये हमारे आमाल को तबाह बर्बाद करके रख देगी. यहां पर एक और बात मैं जिक्र करना मुनासिब समझता हूं, ये जबान से निकलने वाली एक बड़ी गलती जो आज के सोशल मीडिया के दौर में हम में से बहुत सारे लोग इस गलती में मुब्तला हैं, वो ये अल्लाह पर झूठी बात खड़ना, शरीयत के हवाले से झूठी बात खड़ना. अल्लाह के नबी ने जो बात नहीं कही उस बात को अल्लाह के नबी की तरफ मनसूख करना,
ये हो रहा है नहीं हो रहा है दोस्तों। सोशल मीडिया में आप व्हाट्सएप उठाकर देख लीजिए, बहुत सारे ऐसे मैसेजेस आते हैं, अल्लाह रहम करे, फॉरवर्ड करने वालों को अल्लाह हिदायत दे और जिसने उस मैसेज को क्रिएट किया उसको भी अल्लाह हिदायत दे। ऐसी बातें अल्लाह के रसूल की तरफ वो बंदा मंसूब करता है जिस बात को अल्लाह के नबी ने कहा ही नहीं। कोई मामूली गलती नहीं है ये, ऐसी गलती है याद रखें कि उस इंसान को जो है जहन्नम तक पहुंचा के रख देगी वो गलती। मन कतब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार, फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो शख्स मुझ पर जान बूझ कर झूठ मान दे वो चाहिए कि अपना ठिकाना जहन्नम में बना दे। याद रखें दोस्तों, मैसेज को फॉरवर्ड करने से पहले तहकीक कर ले क्या इसका ताल्लुक सही सनद और सही हदीस से है कि या नहीं, कर क्या मुझे फॉरवर्ड करना चाहिए, वरना ऐसा होगा आपकी तरफ से एक ऐसा मैसेज जो है शेयर हो रहा है और सोशल मीडिया में गोया के लिए मैसेज घूम रहा है, गोया के उस मैसेज की निस्बत आप अल्लाह के नबी की तरफ, अल्लाह की तरफ और दीन की तरफ दे रहे हैं, जबकि उस मैसेज का दीन से कोई ताल्लुक ही नहीं। लापरवाह देखी हम दीन के सिलसिले में, दुनियावी मामला में तहकीक, ये हमारी तबीयत और हमारा मिजाज है, कोई मामला दुनियावी मामला की हद तक कोई भी चीज उस वक्त तक हम इख्तियार नहीं करते जब तक कि उसके सिलसिले में अच्छी तहकीक ना कर लेते, जब तक उस सिलसिले में अच्छी तरह परख ना लेते हम, तो उस वक्त तक वो चीज हम खरीदते नहीं, दसियों से हम पूछते हैं। लेकिन दीन के मामले में इतने लापरवाह दोस्तों हम, हमारी हालत पर रहम फरमा। क्या दीन हमारे नजदीक इतना मामूली हो चुका है, क्या उसकी हैसियत हमारे दिलों में इतनी ही है कि बगैर तहकीर के आप मैसेजेस को फॉरवर्ड करते हैं। आप याद रखें, ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين। قیامت کے دن اے نبی آپ دیکھیں گے ان لوگوں کے چہروں کو में अल्लाह पर झूठी बात कहते थे, झूठी बात अल्लाह की तरफ कहते थे, ऐसे लोगों के चेहरों को बिल्कुल सिया और काला तुम देखोगे और इन लोगों का ठिकाना तो वहां पर जहन्नम ही होगा। यहां पर गौर करने की बात यह है दोस्तों कि एक तो हम जानते हैं कि झूठ जो इंसान की जबान से निकलने वाली बहुत बड़ी गलती और बहुत बड़ा जुर्म है, हर आम खास इसमें मुब्तला है। उलमा की मजलिसें हो, अवाम की मजलिसें हो, कहीं ना कहीं इंसान झूठ का सहारा ले ही लेता है। और झूठ के बारे में हम जानते हैं ये कबीरा गुनाह है, झूठ बोलने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करते, झूठ बोलने वालों पर अल्लाह की लानत होती है और झूठ से अल्लाह कभी राजी नहीं होते, ये सारी बातें हम जानते हैं। लेकिन फिर भी शादी ब्याह के मौके पर झूठ, तिजारत में झूठ, आपसी लेन देन में झूठ, मामलात में झूठ, और झूठ को हमने इबादत में भी दाखिल कर दिया, ये तो झूठ ही है। आप एक ऐसे मैसेज की तरफ अल्लाह के नबी की तरफ मंसूर कर रहे हैं, अगर आपने इस काम को इतनी मर्तबा अंजाम दिया आपको इतनी फजीलत मिलेगी, इतना सवाब मिलेगा, ये झूठ नहीं तो और क्या बताइए। और दीन में झूठ, अल्लाह के नबी पर झूठ, ये नाकाबिले बर्दाश्त है दोस्त। हमें अपनी जबान पर जो है लगाम देने की जरूरत है। सोशल मीडिया में जिन मैसेजेस को आप नशर करते हैं और फॉरवर्ड करते हैं, गर्जे बसाए उसका ताल्लुक जबान से नहीं है, लेकिन आप कोई मैसेज को आगे बढ़ाते हैं तो मतलब यह है कि उस मैसेज में जो बातें हैं आप उस बातों को अपनी जबान से गोया कि आप इकरार कर रहे हैं, आप ये बात सही है इसलिए आप आगे बढ़ा रहे हैं उसको, और बढ़ाने का मकसद भी यही है आपका ताकि लोग उस पर अमल करना शुरू कर दें। अगर उस मैसेज का ताल्लुक अगर शरीयत से ना हो, याद रखें अल्लाह तबारक व तआला की गिरफ्त और अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब के लिए तैयार हो जाना चाहिए। मामला बड़ा ही नाजुक है और इसी तरह हम जानते हैं कि ज़बान के इस्तेमाल में इस कदर हम लापरवाह होते हैं कि कभी कभार हम ज़बान से कुछ ऐसी बात निकाल देते हैं, सोशल मीडिया में कभी कोई ऐसी बात हम कह देते हैं किसी की इज्जत के सिलसिले में, हम जानते भी नहीं कि उसके नतीजे में दो मिले जुले खानदान जुदा हो जा सकते हैं, दो मिले जुले अफराद के दरमियान में जुदाई हो जा सकती है। इज्जत के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए दोस्तों,
ये जबान पर जब बेलगाम हो जाए, जबान जब बेलगाम हो जाए तो वहीं पर ये मामला होता है, आप किसी की इज्जत की परवाह नहीं करते हैं। और इज्जत की परवाह करना चाहिए। कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कुल्लुल मुस्लिमी अला मुस्लिमी हराम दमुहु व मालुहु व इर्ज़ुहु, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर उसका खून, उसका माल और उसकी इज्जत हराम है। कभी इज्जत के साथ खिलवाड़, माल के साथ खिलवाड़ और जान के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते आप। बल्कि यहां तक फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यज़लिमुहु वला यहतिरुहु वला यख्ज़ुलु, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, कभी वो उसको रुसवा नहीं करेगा, कभी वो उसको हकीर निगाह से नहीं देखेगा, कभी वो उसको जलील नहीं करेगा। बल्कि आपको मुसलमान भाई की इज्जत करनी चाहिए। अगर आप उसमें कोई गलती देखते हैं, आप उसे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर मत कीजिए, तन्हाई में बुलाकर समझाइए। अगर वाकई आप उसकी खैर खाई चाहते हैं, वरना नुकसान यह होता है कि अगर आपने उसकी गलती को सोशल मीडिया में आम कर दिया तो गोया कि आप उसकी इज्जत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। दोस्तों, तो इस मामले पर भी हमें संजीदगी से गौर और फिक्र करना चाहिए। बस अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि परवरदिगार हम सब को ज़बान की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए, ज़बान का सही इस्तेमाल करने की अल्लाह हम सब को तौफीक अता फरमाए। खुसूसन जुमा के हर खुतबे में जो सूरह काफ की आयत करीमा पढ़ना जो मसनून है, उनमें से जो एक आयत करीमा जो पढ़ी जाती है, मा यल्फिज़ु मिन क़ौल इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, अगर आपकी जबान से कोई भी बात निकलती है, ये ना सोच लेना कि उस पर कोई निगरान नहीं है, उसको कोई नहीं देख रहा है, उसको कोई नहीं नोट कर रहा है, बल्कि इस तसव्वुर से जिंदगी बसर करना, आपकी जबान से जो भी बात निकलती है, आप ही के पास, हर इंसान के पास एक हाजिर बाश फरिश्ता रहता है जो फौरन उस बात को नोट कर लेता है। बच ही नहीं सकते हैं हम, लोगों की निगाहों से बच जाए आप, लोगों के डांट से बच जाए आप, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से हम बच नहीं सकते हैं दोस्तों। इसीलिए ज़बान का हम सही इस्तेमाल करें, और मज़ीद कुछ जो है ज़बान से निकलने वाली गलतियां हैं, इंशाअल्लाह आने वाला जुमा हम मालूम करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि परवरदिगार हम सब को ज़बान की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए, ज़बान से निकलने वाली जो भली बातें हैं उन पर खुद अमल करने और उन बातों को आम करने की अल्लाह सबके अंदर हिम्मत और हौसला अता फरमाए। ज़बान से निकलने वाली जो गलतियां और बुराइयां हैं, अल्लाह ताला हम में से हर एक को दूर रहने, उन तमाम चीजों से दूर रहने और मुआशरे के अहबाब को उन तमाम चीजों से दूर रखने की अल्लाह तबारक व तआला हमारे अंदर वो ईमान अता फरमाए। आमीन। अकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन कुल्लिन फस्तगफिरूहु इन्नहु गफूरुर रहीम।